बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपको लीगल इन्फॉर्मेशन दूंगा कि कोई भी शख्स आपके घर, आपके मकान, कमरा, आपकी कश्ती या आपका ऑफिस से कोई चीज़ चोरी करके ले जाता है तो या आपकी घर की कोई दीवार तोड़कर कोई चीज़ चोरी करके ले जाता है तो उस पर कौन सी दफ़ा लगेगी, उसकी सज़ा कितनी है, उसके हवाले से भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ। व्यूअर्स, आपने अक्सर सुना होगा कि वो फलाने दा झुगा टुट गया, किसी दा घर तोड़ लिया, दीवार तोड़कर कोई चीज़ चुरा के चोरी करके ले गए जिसको आपने अपनी हिफाजत में रखा हुआ था। तो इस हवाले से व्यूअर्स, पाकिस्तान पिनल कोड 1860 की दफ़ा जो है 380 वो लगेगी। तो सबसे पहले उसकी मैं आपको लैंग्वेज बताता हूँ कि उसकी लैंग्वेज क्या है। तो 380 सेक्शन जो है वो ये है कि whoever commits theft in any building, tent or vessel which building, tent or vessel is used as a human dwelling, इंसानी रहायश के लिए इस्तेमाल हो, are used for the custody of the property shall be punished with imprisonment for a term which may extend to 7 years, 7 साल उसकी जो सज़ा है, एंड शेल आल्सो बी लायबल टू फाइन, और इसका जुर्माना भी हो सकता है। तो व्यूअर्स, अगर कोई शख्स आपके घर, आपकी कश्ती या खैमा या ऑफिस या दुकान, उसकी दीवार तोड़कर या शटर तोड़कर या ताला तोड़कर कोई चीज़ उठाकर चोरी करके ले जाता है तो उस पर पाकिस्तान पिनल कोड की दफ़ा 380 लगेगी, और इसकी सज़ा जो कानून के मुताबिक बताई गई है वो है 7 साल, और उसके साथ जुर्माना भी है। तो व्यूअर्स, ये चोरी मखसूस है किसी का झुग्गा तोड़ने, किसी का कमरा तोड़कर, या कोई शख्स अपने घर में लेटा हुआ हो या उसने अपने कपड़े उतार कर कहीं हैंग किए हों तो उसकी जेब में से कोई चीज़ चुरा कर ले जाए तो उस पर भी ये पाकिस्तान पिनल कोड 1860 की दफ़ा 380 अट्रैक्ट करेगी, यही लगेगी। व्यूअर्स, मैं आपको रहायशी मकान के हवाले से थोड़ा सा बता दूं कि रहायशी मकान वो जगह जो इंसानों की रहायश के लिए इस्तेमाल होता हो, मसलन कमरा है या कोई टेंट है, वेसल है या कश्ती वगैरह बाज़ का लोग इस्तेमाल करते हैं रहायश के लिए। तो इस जुर्म का इतलाक़ सिर्फ रहायशी मकान पर होगा, रहायशी मकान में से चोरी होने पर होगा। यानी कोई आपके घर की पीछे से दीवार तोड़कर कमरे की, जिसमें आपके कपड़े पड़े हों, सामान पड़ा हो, कोई चीज़ उठा कर ले जाता है, चोरी करके ले जाता है, सरका करके ले जाता है, तो उस पर 380 पाकिस्तान पिनल कोड की 1860 की दफ़ा लगेगी, और इसकी सज़ा इसमें 7 साल बताई गई है। व्यूअर्स, इसमें सज़ा इसलिए ज़्यादा बताई गई है कि चूँकि आपने वो रहायशी मकान, वो गाड़ी, वो वेसल या टेंट या कश्ती वगैरह है वो अपने ज़ाती इस्तेमाल के लिए और अपनी चीज़ों की हिफाजत के लिए बनाया हुआ है। तो इस हवाले से अगर कोई चोरी करता है तो उसको इस 7 साल की सज़ा हो सकती है। तो व्यूअर्स, ये दफ़ा जो है 380 थेफ्ट इन ड्वेलिंग हाउस, ये नॉन बेलेबल ऑफेंस है, यानी इसमें ज़मानत भी इतनी जल्दी मुमकिन नहीं, और नॉट कंपाउंडेबल है, यानी इसमें राज़ीनामा भी इतनी जल्दी मुमकिन नहीं, और ये सेक्शन 380 जो है ये कंपाउंडेबल नहीं है, और इसके साथ साथ ये सेक्शन, इसके ताबे जो जुर्म क्रिएट होगा उसमें काबिल दस्तंदाजी पुलिस जो है वो कर सकती है, यानी पुलिस उसमें विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकती है, और इसका ट्रायल जो है वो कोई भी एनी जुडिशल मैजिस्ट्रेट जो है वो करवाएगा। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है कि पाकिस्तान पिनल कोड 1860 की दफ़ा 380 क्या है, उसकी लैंग्वेज क्या है, उसकी सज़ा कितनी है, बेलेबल है, नॉन बेलेबल है, कंपाउंडेबल है, नॉट कंपाउंडेबल है, ट्रायल कौन करवाएगा, क्या इसमें पुलिस दस्तंदाजी कर सकती है, इसके हवाले से मैंने आपको लीगल इन्फॉर्मेशन दी है। तो व्यूअर्स, इंशाल्लाह मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। शुक्रिया।